अस्सलाम वालेकुम। सियाल विजन की तरफ से माहर वकास आपकी खिदमत में एक न्यू परिंदे के साथ। ये लाल कलर के जॉकी का शौक चढ़े और ये देखें जी, कासनी जॉकी। ऐसे नायाब शौक अगर कोई करता है तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं। ये माशाल्लाह शौक चेक करें जी, कासनी जॉकी का और ये लाल जॉकी का। कासनी जॉकी और लाल जॉकी बहुत नायाब परिंदे हैं, कहीं से भी नहीं मिलते। बहुत कम लोग ये शौक करते हैं जी। आप सबका बहुत शुक्रिया।